बच्चों ये देखो यहाँ पर हमारा हेलीकॉप्टर उतर चुका है। ये है हमारी प्यारी सी ट्रेन। चलो इसे ऑन कर लेते हैं और ये देखो गोल गोल घूमने लगी है। वाह, चलो इस पटरी को सीधा कर देते हैं। वाह, ये देखो यहाँ पर ये सीधा घूम रही है। और ये देखो मोटू अंकल, वाह ये तो मोटू अंकल है। वाह, इसका पेट देखो कितना भारी है। और ये है डोरेमोन। वाह, इसके पेट के अंदर यानी कि बहुत सारे टॉयज होते हैं। और यहाँ पर कुछ खुदाई करने पर ये क्या है? ओ, खुदाई में तो ये बहुत कुछ निकल रहा है। ये देखो ये तो सीएनजी ऑटो रिक्शा निकल गया है और इसे अंकल चला रहे हैं। वाह, बहुत सुंदर। और भी कुछ मिलता है यहाँ पर, देखते हैं। ओ वाह, ये देखो यहाँ पर तो एक कार और मिली है, रेड कार की। ये भी बहुत सुंदर लग रही है। चलो इसे सीएनजी ऑटो रिक्शा के ऊपर रख लेते हैं और यहाँ पर और कुछ तलाश करते हैं। यहाँ पर कुछ है या नहीं? यहाँ पर तो मिट्टी मिट्टी है। ओ ये देखो यहाँ पर तो बस निकल चुकी है। ये तो स्माइल बस है। वाह, कितनी प्यारी बस है ये तो। वाह, बहुत सुंदर लग रही है। और यहाँ पर आगे देखो, ओ ये देखो इसके ऊपर तो बाइक के ऊपर तो फाइटर मैन बैठे हुए हैं, कैप्टन अमेरिका। और ये देखो ट्रैक्टर सोनालिका। चलो इसे खींचते हैं बाइक को। यहाँ पर हमारी बाइक फंस चुकी है। ओ नो, यहाँ पर तो एक फाइटर, ओ यहाँ पर तो दोनों फाइटर मैन गिर चुके हैं। इसकी एक पैर देखो कितना ऊपर हो चुका है। और यहाँ पर हमारे सोनालिका ट्रैक्टर में बहुत ज़्यादा पावर। ये देखो डायनासोर हमारे एलिफेंट को खाने आ रहा है। ओ नो, यहाँ पर हम इस कैप्टन अमेरिका की सहायता लेने वाले हैं, इनकी हेल्प करेंगे। वाह, मारो इसे, ठिशुम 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 ठिशुम, मारो मारो, ठिशुम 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 ठिशुम। और ये हमारे बेबी खाना आ रहा है, इसे मारो, ठिशुम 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 ठिशुम, मार दिया। वाह बच्चों, ये देखो बहुत अच्छे, हमारे कैप्टन अमेरिका में बहुत ज़्यादा ताकत है। चलो अपने एलिफेंट को बचा लेते हैं। वाह, ये देखो ये तो खुश हो गया, हमने इसे बचा लिया है। वाह, बहुत अच्छा लग रहा है। और ये देखो बेबी को भी बचा लिया। ये देखो ये बच्ची तो हंसने लगी है। वाह, बहुत सुंदर लग रही है। और इसे यहाँ पर खड़ा कर लेते हैं। और यहाँ पर ये देखो हैमर। वाह, ये देखो इसके अंदर बहुत ज़्यादा पावर है। वाह, चलो इसे ऑन करते हैं। ओ ये देखो बतख को मार दिया डक। चलो इसे ऑन कर कर देखते हैं। वाह, ये देखो डांस करने लगी। वाह, बहुत सुंदर लग रही है ये तो। ओ वाह, कितनी सुंदर है। और ये देखो डांस कर रही है। वाह, बहुत सुंदर। और ये देखो ये है फ्रॉग। वाह, फ्रॉग मीन मेंढक। वाह, बहुत सुंदर मेंढक। ओ ये देखो इन टॉयज का क्या हुआ है? ओ ये क्या है? मुझे तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। चलो इन्हें पहले पानी के अंदर धो लेते हैं। ओ वाह, ये तो गाय है। वाह, बहुत सुंदर गाय है ये तो। वाह, और ये क्या है बच्चों? चलो इसकी धुलाई करते हैं। ओ वाह, ये तो मिनी कार है, स्माइल मिनी कार। वाह, बहुत सुंदर। और यहाँ पर ये क्या है? ओ ये तो जिराफ है। वाह, जिराफ कितना बड़ा है। ओ इसकी गर्दन तो देखो। और ये क्या है बच्चों? ओ ये क्या हो सकता है बच्चों? ओ ये तो टाइगर है। टाइगर मीन बच्चों चीता। वाह, और ये क्या है इतना बड़ा? ओ वाह, चलो इसे भी धोते हैं इसके अंदर। वाह, ये देखो ये तो मिनी ऑटो रिक्शा है। वाह, ये सीएनजी ऑटो रिक्शा है, इसके अंदर भी सीएनजी आती है। वाह, बहुत सुंदर। और यहाँ पर देखो हमारे बेबी को दो डायनासोर खाने आ रहे हैं, इसको बचाना होगा इस बेबी को। वाह, ये देखो हमारे पास गन है। चलो इन्हें मारो मारो, ठिशुम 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 ठिशुम। एक डायनासोर को मार दिया है, ठिशुम ठिशुम ठिशुम। और चलो इस दूसरे वाले को मारते हैं, ठिशुम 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 ठिशुम। मारो मारो मारो। देखो हमारा बेबी खुश हो गया। वाह, ये देखो हमारा बेबी खुश हो गया, कितना सुंदर है। चलो इसे इसके ऊपर बिठा देते हैं, चेयर के ऊपर। वाह, और यहाँ पर देखो यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है? ये तो चक्का है। ये किस चीज़ का चक्का है? ओ ये तो जिप्सी कार है। वाह, बहुत सुंदर जिप्सी कार। चलो रोड के ऊपर चलाते हैं। ओ ये देखो, ओ ये पानी के अंदर गई। वाह, बहुत सुंदर। और यहाँ पर ये क्या है येलो ब्लू कलर का? ओ ये तो मिनी एरोप्लेन है। वाह, बहुत सुंदर। तो यहाँ पर तो, और ये देखो यहाँ पर और कुछ क्या निकल रहा है? वाह, ये देखो ये तो हॉर्स है, हॉर्स मीन घोड़ा। वाह, बहुत सुंदर। चलो इसे यहाँ पर रखते हैं। और ये देखो यहाँ पर तो 3 बेबी है। ये देखो मंकी और ये टकला बेबी। टकला की टोपी को पहना देते हैं अपने मंकी को। और ये देखो एक और टकला। वाह, इसकी इस टकले को पहना देते हैं। वाह, बहुत सुंदर लग रहे हैं ये। और यहाँ पर ये क्या निकला है? ये तो ट्रैक्टर है। वाह, बहुत सुंदर। बच्चों आपको ये वीडियो पसंद आई, चैनल को सब्सक्राइब करो। हम इस वीडियो को बहुत मेहनत से बनाते हैं। बच्चों सब्सक्राइब करो हमारी वीडियो को।